Hey guys, welcome back to my YouTube channel and good morning to all। तो अभी आज संडे है, तो संडे को थोड़ा फंडे राइड मारने के लिए निकल आया हो हम लोग। तो आज हमारे साथ है रुबुल भाई और फेगू भाई, रंजन भाई और डाइलू भाई। तो आज हम लोग जा रहे हैं खलाकटांग पर। तो चलिए गाइस, आप लोग भी हमारे साथ। चलो, अभी तो फ्यूल अप हो गया है ना, महंगा है ना यहाँ पर। पेट्रोल का प्राइस 99.6 और मतलब 100 ही है। बहुत महंगा यहाँ पर पेट्रोल का प्राइस। क्या करो, दिलाना तो पड़ेगा ना। तो अभी घर, तो अभी हम लोग पहुँच गए हैं पुरीसिंगा ब्रिज। तो देख सकते हैं ये रुबुल है, तो और ये फिगर डाइलू कंदुरा भाई, ये रंजन। तो अरे हम लोग बड़े ऊपर रुकते हैं। तो और हम लोग किलोमीटर हम लोग कुछ खाएगा अभी। तो इधर हम लोग कहे कुछ खाएगा अभी। खा मारो। तो अभी हमारा ऑर्डर आ गया है, ये देख सकते हैं रोटी। खाना अभी खा के आके ही वो रोटी मार रहे हो। कितना रैको है वो कितने रैको है वो कि देखिए ये छाई खाएगा, छाई। और हम लोग रोटी खाएगा अभी। तो देख सकते हैं आंटी, अंडे हाय बोलो। हाँ, हम लोग भी खा लेते हैं थोड़ा। आप लोग भी देखते रहो, ये दिखाएगा आप लोगों को खाने का चीज। ब्रेकफास्ट हो गया हम लोगों का। तो अभी चलता है, तो अभी बहुत दूर जाना है। तो गाइस, अभी हम लोग एक दिक्कत में फंस गया है। अरुणाचल में एंट्री होने के बाद ही अरुणाचल पुलिस ने हम लोग को पकड़ लिया है। मतलब सेकुस में रखाया है कि पूछ रहे कि कहाँ जाएगा, किधर जाएगा। तो हम बोला है कि ऊपर जाएगा। तो जाने नहीं दिया है, हम लोग यहाँ पर ही रखाया है। तो देखते हैं कैसे जा पाते हैं हम लोग। तो अभी तो जाने के दिया है, लेकिन एक कंडीशन है कि इधर से 2 बंदा नहीं जा सकते हैं। और बोला है कि ऊपर नहीं जा पाएगा आप लोग, और तो मासबात की तरफ जा सकते हैं जाने से। तो हम लोग बोला है कि हाँ ठीक है, जाते हैं इधर से वहाँ तक जाते हैं। लेकिन जो 2 बंदा उधर पैदल जाएगा ना, तो ये डाइलू भाई और रंजन भाई जाएगा पैदल। वो उधर से शॉर्टकट करके जाएगा, इधर से हम लोग को डबल जाने के लिए मना कर दिया है। तो अभी इधर से जाते हैं और उन लोगों को इधर बुला के हम लोग इधर सबके से जाएगा। हमारा राइड आज कुछ हो रही होगा शायद। बहुत सोच के आया था गाइस, बहुत उल्टा पलटा हो गया अभी। तो अभी मतलब हम लोग बहुत ऊपर आ गया, पानी मुँह मिलने वाला है। तो इधर ही थोड़ा रुका है और नज़ारा देख रहा है। इधर आर्मी घर भी आ गया है, तो देख सकते हैं। तो ये सब
आर्मी लोग तो अच्छे होते हैं, लेकिन जो पुलिस वाला है वो थोड़ा हम लोग को रोकने के लिए कोशिश कर रहा था, लेकिन हम लोग भी फंस गया है। मतलब हमारा आगे कुछ दिक्कत होगा, होने से बहुत दिक्कत हो जाएगा। तो आप लोग व्यू देखिए। तो इधर इतना बाकी है हम लोगों को, और ऊपर जाना बाकी है। ये तो कुछ भी नहीं है, ये टेलर है, सिर्फ टेलर। और ऊपर जाने से और अच्छा अच्छा व्यू देखने के लिए मिलेगा। शायद हम लोग बारिश भी सकता है। ऊपर देख सकते हैं गाइस, कितना फोगे फोगे हो रहे हैं ना। तो और आगे जाना बाकी है बड़ी दूर। तो ये देख सकते हैं, ये पहले रोड थोड़ा ठीक ही था, तो अभी ये थोड़ा खराब हो गया है। तो देख सकते हैं कि कैसा लगा है गाइस। ठंड लग रहेगा सामने। इधर देख सकते लैंडिंग हो रहा है, इधर लैंडस्लाइडिंग। तो पहले यहाँ पर ये लैंडस्लाइडिंग हुआ नहीं था, अभी नया करके हुआ है शायद। तो इधर देख सकते इधर हम लोग वाटरफॉल देखो गाइस। ओह माय गॉड, वाह सुपरमैन। फुटो फुटो। देख सकते हैं जगह बहुत अच्छा जगह है। तो आप लोग भी कभी आना चाहते तो आ सकते हैं इधर। तो बहुत मतलब यहाँ पर आके इतना जूस आ गया है ना। तो पहले जो पुलिस पकड़ा था तब तो हमारा जूस ही नहीं था। मेरा मतलब मैं तो पूरा उसके लिए सही बोलो फिटनेस हो गया था, बाइक चलाने के लिए भी अच्छा नहीं लग रहा था। अभी इस जगह पे आके ना बहुत अच्छा लगा है। तो डबल जूस मिल गया है इधर आके। तो अभी एनर्जी ड्रिंक नहीं खाने से भी जोश ऑटोमेटिकली आ जाएगा। मतलब ऐसा कंडीशन हो गया, मतलब जगह कुछ और फिनिश मतलब हाई कर दिया मतलब फिनिश। तो अभी राइड तो और अच्छा होगा ना। तो देख सकते हैं गाइस, ये देखिए रंजन भाई को वो पूरा डांस कर रहा है और रील्स भी बना रहा है। तो गाइस कैसा लगा था थोड़ा कमेंट करके बोल दीजिए। ठीक है गाइस, इधर देखिए, इधर ये लोग फोटोशूट रील्स के लिए वीडियो बना रहा है। तो देख सकते हैं इधर वाटरफॉल। तो सब लोग डांस कर रहे हैं, मतलब क्या सब लोग का जोश अलग हो गया है अभी। तो गाइस क्या बोलो, थोड़ा और यहाँ पर थोड़ा टाइम और रुकेगा, यहाँ पर और थोड़ा टाइम रुकेगा गाइस। तो रुक के थोड़ा और ऊपर जाएगा हम लोग। तो गाइस तो आगे मोटो ब्लॉग में मिलते हैं।